दोस्तों, मैं हूं अमित और फोन नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों 2021 का सबसे पहला 360 कैमरा एंड आई एम श्योर ये हो सकता है वन ऑफ द बेस्ट 360 कैमरास जो आपने भी देखा होगा, क्योंकि मैं बात कर रहा हूं Insta360 के One X 2 की। वेल दोस्तों, ये है उनका लेटेस्ट कैमरा जो इंडिया में अब अवेलेबल है। अगर आपको खरीदना है, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। एंड दिस इज बीन वन ऑफ द बेस्ट सीरीज ऑफ 360 कैमरास विच आई हैव पर्सनली यूज्ड। मैं बात कर रहा हूँ खुद के ही यूज्ड One X की, जिससे हमने बहुत ही फैबुलस व्लॉग्स बनाए हैं। लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। यू कैन एक्चुअली चेक आउट द हेलीकॉप्टर शॉट विच हियर यू कैन सी ए क्विक प्रीव्यू। आपको आइडिया मिलेगा कि भाई हमने किस एंगल से किस जबरदस्त शॉट्स खींचे हैं इस छोटे से पीस ऑफ टेक्नोलॉजी से। तो इस वीडियो के अंदर मैं करूंगा कंप्लीट अनबॉक्सिंग Insta360 One X 2 की, जिसके ऊपर क्लियर मेंशन है पॉकेट 360 स्टडी कैम। और इस बार 360 कैमरा के साथ साथ आप स्टैंडर्ड व्लॉग्स भी अगर आप बनाते हो, देन दिस कैमरा कैन हेल्प यू इन गेटिंग योर क्वालिटी टू द नेक्स्ट लेवल। लेट्स गेट स्टार्टेड विद द अनबॉक्सिंग ऑफ द ऑल न्यू Insta360 One X 2 पैकेज एंड चेक आउट कि हमें बॉक्स के अंदर क्या क्या मिल जाता है। दोस्तों बॉक्स के ऊपर क्लियर मेंशन है Insta360 One X 2 की, और उसी के साथ साथ पीछे की तरफ आपको काफी सारा इंफॉर्मेशन मिल जाता है। MRP है 44,990 रुपीज। और अगर हम बात करते हैं इस कैमरा की, तो ये रिकॉर्ड करता है 5.7K 360 डिग्री वीडियोस। स्टडी कैम मोड है, फ्लो स्टेट स्टेबलाइजेशन विच इज वन ऑफ द बेस्ट स्टेबलाइजेशन आई हैव सीन ऑन ऑल द कैमरास। इनविजिबल सेल्फी स्टिक विच इज अगेन अ वेरी कूल फीचर, जिससे आप एक्चुअली फोटोज वीडियोस ले सकते हो, लेकिन पता भी चलेगा कि भाई आपके हाथ में कैमरा भी था। अ वेरी ब्यूटीफुल इनविजिबल सेल्फी स्टिक फीचर। वाटरप्रूफ विच मीन्स दैट लास्ट टाइम मैंने Insta360 One X के लिए ये एक डाइव केस खरीदा था, और इस बार बेसिक वाटरप्रूफिंग सब कुछ परफेक्टली काम करता है। मतलब आउट ऑफ द बॉक्स आपको कोई वाटरप्रूफिंग के लिए सेपरेट केस लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसी के साथ साथ है यहाँ पर AI एडिटिंग, 4 माइक ऑडियो। मतलब लास्ट टाइम, मतलब जब भी कोई एक नया कैमरा लॉन्च होता है, लोगों का कंप्लेन जनरली होता है ऑडियो को लेकर, माइक को लेकर, जहां पर उनको थर्ड पार्टी माइक एडिशनली अटैच करना पड़ता है, बट दैट्स ऑल्सो बीन फिक्स्ड इन दिस वन। और अल्ट्रा ब्राइट टच स्क्रीन, बेसिकली अगर आप व्लॉग्स बनाते हैं तो टच स्क्रीन के लिए भी ये फीचर काम आएगा। हाइपरलैप्स मोड है और वॉइस कंट्रोल है। तो चलिए मैं फटाफट से खोल देता हूं इस बॉक्स को एंड लेट मी जस्ट टेक ए लुक एट द ऑल न्यू 360 One X 2। तो यहां पर हमने बॉक्स खोल दिया है और सबसे पहले हमारे सामने यहां पर है दिस ऑल न्यू 360 One X 2 कैमरा। अगेन दिस इज हाउ द कैमरा लुक्स लाइक। उसी के साथ साथ है यहाँ पर एक सेक्शन जिसके अंदर है ऑल द एक्सेसरीज एंड दैट्स अबाउट इट। ये है पैकेज के कंटेंट। सो पहले मैं आपको दिखाता हूँ एक्सेसरीज का एक कंप्लीट ओवरव्यू कि भाई एक्सेसरीज के नाम पे हमें क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो यहाँ पर है आपके सामने एक Insta360 का क्विक स्टार्ट गाइड, उसी के साथ में है लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन बुकलेट्स, और उसी के साथ साथ है Insta360 के लैपटॉप स्टिकर्स। आप इसको आपके लैपटॉप के ऊपर चिपका सकते हो, और आई थिंक दिस इज फॉर जस्ट फॉर योर क्लीनिंग और प्रोटेक्शन। तो मैं इसे भी एक बार खोल देता हूँ और देखते हैं कि भाई इसके अंदर क्या मिल जाता है। एंड येस, एज ए प्रेज्यूम दिस वॉज जस्ट क्लीनिंग फॉर योर लेंसेज। और एक छोटा सा पाउच है विच विल हेल्प यू इन कैरिंग दिस इन योर बैकपैक। तो ये है ये छोटा सा पाउच जिसके अंदर आपका कैमरा चला जाएगा और इसे आप आराम से स्टोर कर पाएंगे। साथ में है यहाँ पर एक टाइप सी केबल जिससे आप इसे कनेक्ट कर पाओगे और चार्ज कर पाओगे। अब चलिए मैं बात करता हूँ इस कैमरा की, एंड दिस कम्स विद इम्प्रूव्ड बैटरी लाइफ व्हेन कंपेयर्ड विद द Insta360 One X। अगर हम बात करते हैं साइज की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दोनों कैमरास की साइज ऑलमोस्ट इक्वल है। थोड़ा सा ये मोटा हो चुका है, बट देन दैट कम्स विद ऑलमोस्ट मोर देन 50% मोर बैटरी। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी की, तो यहाँ पर 2 वाइड एंगल लेंस है आपके सामने, जिसका उपयोग करके आपको बेटर क्वालिटी का आउटपुट मिल जाएगा। मैं यहाँ पर निकाल देता हूँ ये सिक्योरिटी प्रोटेक्शन, और वी आर रेडी टू गो। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इस प्रोडक्ट की, तो यहाँ पर आपको साइड में ये रहा ऑन ऑफ का स्विच, एंड यू कैन नोटिस अ लॉट ऑफ माइक्स ऑन दिस वन। और जैसे आप इसे घुमाते हो, यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक एक्चुअल डिस्प्ले, और जिसे आप एक टच स्क्रीन डिस्प्ले है जिससे आपको प्रैक्टिकल व्यू मिल जाएगा। दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल
हाई क्वालिटी डिस्प्ले इज़ व्हाट आई कैन टेल यू। और नीचे की तरफ आपको यहाँ पर मोड्स है, ऑप्शंस है, तो इसे सेटअप करना पड़ेगा और लिखा हुआ है रिमूव द बैटरी टू इंसर्ट अ माइक्रो एसडी कार्ड। तो यहाँ पर हमें यहाँ पर इसे कुछ इस तरह से खोलना है जिससे आप इस कंपार्टमेंट को निकाल सकते हो, बैटरी को निकाल सकते हो और उसके बाद आप यहाँ पर बैटरी के अलावा SD कार्ड को भी इंसर्ट कर पाओगे। तो दिस इज अ स्लॉट वेयर यू कैन इंसर्ट द SD कार्ड एंड देन यू आर गुड टू गो। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एक और पोर्ट है जहाँ पर आप अपने टाइप सी केबल को कनेक्ट करके इसे चार्ज भी कर सकते हो। सो दैट्स अबाउट द फिजिकल ओवरव्यू। लेट मी जस्ट क्विकली गो थ्रू द प्रोडक्ट इटसेल्फ एंड देन शेयर सम ऑफ द फुटेज विच आई हैव जस्ट शॉट विद दिस ऑल न्यू Insta360 One X2 कैमरा। अगर आप चाहते हो कंप्लीट ओवरव्यू इसके फीचर्स के बारे में कि भाई क्या क्या फीचर्स आपको इसके अंदर मिलेंगे, क्या क्या कर सकते हो आप इस कैमरा के साथ, तब मैं उसके डिपेंडिंग ऑन हाउ मेनी पीपल आर इंटरेस्टेड आई वुड प्रॉब्ली डू अ कंप्लीट वीडियो ऑन दैट और मे बी I would actually do a complete review of this product. This is a very interesting product जो आप यहाँ पर देख सकते हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है एंड आई एम श्योर आपने फुटेज भी देखा होगा इस वीडियो के अंदर जहाँ पर आपको देखकर लगा होगा कि भाई दिस इज एक्चुअली अ वेरी इंटरेस्टिंग कैमरा फ्रॉम Insta360 कंपनी। जैसे दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं हूँ अमित और मैं आपको मिलता हूँ हमारे अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।